स्वस्थ जीवन जीने में, स्वस्थ जीवन की ओर अग्रसर हैं। तो इसलिए इस प्राण और अपान को देखो, ऐसे प्राण के भी 5 प्राण हमने बताया, इनके 5 असिस्टेंट भी हैं जिनको हम बोलते हैं नाग, कूर्म, कृकल, देवदत्त, धनंजय, और इनका भी स्थान अलग अलग है। एक बड़ी सुंदर, मैंने कहा ना कि शिव संहिता में और गोरख संहिता, इन दोनों बड़ा सुंदर वर्णन है। ये कहाँ रहते हैं और कैसे, किस प्रकार से? तो नाग उद्गारे अख्यात, नाग जैसे देखते हो ना, अभी डकार ही आए चले जाता है, डकार ही आए चले जाता है। वो डकार आना सम्यक मात्रा में आवश्यक होता है, लेकिन बार बार आता है तो फिर उससे जो है ना बहुत सारी तकलीफें शुरू हो जाती हैं। तो ये संतुलन में होना चाहिए। तो ये नाग का जो है ये है। उसी प्रकार से कूर्म, उन्मिले अख्यात, जो कई लोग देखते हो ना आँख की बीमारी हो जाती है, यदि वो सम्यक मात्रा में हमारा कूर्म है तो आँख की बीमारी देखते, आँख टप ये करते रहते हैं, ब्लिंकिंग करते रहते हैं, हमेशा ब्लिंकिंग करते रहते हैं, रुकता ही नहीं है। तो इस ब्लिंकिंग के ऊपर क्या है? कूर्म स्थित है। कूर्म, क्रिकरा क्षुत्कृजज्ञो, यानी जो छींक आता है, देख लो कई लोगों को साइनोसाइटिस हो जाता है। उस साइनोसाइटिस में क्योंकि ये वायु जो है डिस्टर्ब हो जाता है, अस्त व्यस्त हो जाता है, जिससे जो है ना बार बार छींके, छींक आना ठीक है, छींक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, जितने भी है। उद्गार आना ठीक है, जो डकार आता है वो भी ठीक है सम्यक मात्रा में। इसी प्रकार से जो है आँखों को ब्लिंकिंग करना बहुत ज़रूरी है। और मैं कहता हूँ दिन भर में जब भी मौका मिले ब्लिंकिंग करो, लेकिन किसी को देख करके मत करना, झपकाना। इससे क्या होता है कि आज की परिस्थिति में लोग मोबाइल देखते रहते हैं, निरंतर आँख जो है एक है, झपकता नहीं है, टीवी देखते हैं, लैपटॉप पर काम करते हैं। तो आज पूरे विश्व के वैज्ञानिकों ने खोज किया है कि हमारी आँखें धीरे धीरे ड्राई होती जा रही हैं, खुश्क होती जा रही हैं, ड्राई आई सिंड्रोम की तकलीफें बढ़ रही हैं। तो उस ड्राई आई सिंड्रोम के लिए उन्मिले बहुत ज़रूरी है, यानी आँखों को ब्लिंकिंग करते रहना बहुत आवश्यक है। उसी प्रकार से जो है छींक भी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जब हम छींकते हैं तो पता है क्या होता है आपके जीवन, आपके शरीर के अंदर करीब उसकी गति होती है 200 से लेकर के कई लोग 250-300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। एक आदमी का छींक पूरे विश्व में रिकॉर्ड है कि उसकी जब भी छींक आती थी तो छत के टप्पर उड़ जाते थे, छत उड़ जाता था, जो उसके सामने होता था उसके कपड़े उड़ जाते थे, इतनी भयंकर छींक आती थी। तो इस छींक को परमात्मा ने इसलिए दिया हुआ है कि जो भी किसी प्रकार के फॉरेन मैटर है, आपके पैथोजेंस हैं, बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगस है, जो नाक में प्रवेश कर गया, या किसी प्रकार के डस्ट पार्टिकल्स हैं, तो उस छींक के द्वारा हम क्या करते हैं, तुरंत इतनी तेज़ी से आता है कि उसको निकाल बाहर करता है। तो ये बहुत ज़रूरी है, कभी कभी छींक आना बहुत आवश्यक है। छींक आता है तो हमारा फेफड़ा भी सही काम करता है, लेकिन ये बार बार छींक आता है तो इसका मतलब कि आपकी इन्फेक्शन है। तो ये जो है ना हमारे क्रिकल जो वायु है वो, उसको हम अस्त व्यस्त कर देते हैं। देवदत्तो ब्रिजरी मने, देवदत्त नाम का जो वायु है वो कहाँ रहता है? तो आपके जम्हाई आती है कभी कभी, तो ज़रूरी है, शरीर की एक्सरसाइज होती है, अच्छा है, लेकिन हमेशा जम्हाई लेना ये डिजॉर्डर हो जाता है, डिसहार्मोनी हो जाता है, डिजीज हो जाता है, अमन चैन सब खत्म हो जाता है। तो इसलिए इन सब को सम्यक होना चाहिए, संतुलित होना चाहिए। और धनंजय न जहाति मृतम च आपी चापी सर्वव्यापी धनंजय,
सारे शरीर में धनंजय है, तो इसलिए लेकिन मृत्यु के समय जो है धनंजय आपके और ये जो व्यान है मुख्य वायु, वो शरीर को देखते ना फुला देते हैं, उसी कारण ये फूलता है। तो ये ध्यान रखा करो कि ये 5 वायु 5 उनके, और ये क्या है, ये हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं। ऐते सर्वांग सर्वांशु नारुषु भ्रमणते जीव रूपनी, ये सारे शरीर में भ्रमण करते हुए सही ढंग से हमारे जीवन को संतुलित रखते हैं। और इनकी जो है ना, इनकी यात्रा होती है अलग अलग हमारे शरीर में। रोज स्वामी जी बताते हैं कि 11 करोड़ 11 लाख 11,000 इतनी सारी नारियां हैं, जिसमें ईरा, पिंगला, सुषुम्ना, सरस्वती, शंखनी, शुभ, सुरा, यशस्वनी, पयोस्नी, अलम्बुसा, पूषा, गंधारी, कूर्म, कौसकी हैं। ये सारी नारियां, चित्रा, जिनका नाम लो तो घंटों लगेगा। और ये हमारे शरीर में इन नारियों के सुव्यवस्थित होने से इनका पूरा सिस्टम हमारा कितना शानदार ढंग से काम करता है, तो ये हमें जानना चाहिए। क्योंकि इन सब पर मैं वैज्ञानिक रिसर्च करता रहता हूँ कि हमारे उन पुरखों का दिया हुआ जो ज्ञान है वो कितना अद्भुत है, अद्वितीय है। वो सिर्फ एक कल्पना नहीं है, उन्होंने अंतर ज्ञान के द्वारा उस सत्य को प्रकट किया है जो आज विश्व के अलग अलग लेबोरेटरी में असुरक्षा सत्य प्रमाणित होता है, अकाट सत्य प्रमाणित होता है। तो इसलिए हमें ध्यान रखना चाहिए कि आप सब योगी बनने जा रहे हैं, योगी हैं, तो इन सब की हमें थोड़ी जानकारी होनी चाहिए, तब सही अर्थों में हम योग का परिपूर्ण रूप से लाभ उठा सकते हैं।